जब आप टाइम अपना खोएंगे तो इसको बोलना सिखाएंगे, ये बोल पाएगा। बहुत लोग हैं जो लाते हैं और लाके फेंक दिए, घर में कहीं भी छोड़ दिए, ठंड में खुला छोड़ दिए, गर्मी में इसको गर्म रूम में छोड़ दिए। तो ये चीज़ नहीं करना है। इसको जैसे आपको फील हो रहा है वैसे इसको भी फील होता है ठंड गर्म, तो इसको भी उतना ही ध्यान रखना है जितना आप खुद का रखते हैं, अपने बच्चों का रखते हैं। तो प्रॉपर इसको अगर आप बच्चे जैसा समझेंगे तो भी तभी ये आपको गार्जियन जैसा समझेगा। तो ये चीज़ इसको लगना चाहिए कि नहीं, ये यही मेरा गार्जियन है। तो उस हिसाब से ये फिर आपसे अटैच होगा, धीरे धीरे बोलना सीखिए। तो टेंशन नहीं लेना है किसी को भी, किसी भी व्यूअर्स को टेंशन नहीं लेना है कि बोल नहीं रहा है या सिर्फ तोते का आवाज़ निकाल रहा है, जंगली आवाज़ निकाल रहा है।